नमस्कार दोस्तों, मैं सुखविंदर कुमार नेचुरोपैथ। सर्दियां बढ़ रही हैं और पोल्यूशन चरम सीमा पे है। हर कोई सलाह देता है, अरे बाहर मत निकलो, बीमार पड़ जाओगे। लेकिन बिल्कुल फिजिकल एक्टिविटी नहीं करोगे तो और भी बीमार पड़ जाओगे। आप लोग थोड़ी बहुत घर के अंदर एक्सरसाइजेस करिए, ऑनलाइन योगा ज्वाइन करिए, ठीक है, या थोड़ी बहुत जॉगिंग कर लीजिए, कंबल में पड़े मत रहिए। आज हम बात करेंगे लंग्स की। लंग्स का जो ऑर्गन टाइम है वो है सुबह 3 से 5। इस समय लंग्स ऑर्गन जो है वो सबसे ज़्यादा एक्टिव होता है। जैसे अस्थमा पेशेंट्स होते हैं वो सुबह सुबह बहुत खांसते हैं। खांसने से एक फ़ायदा क्या है कि उसका हालांकि उसको डिस्कम्फर्ट हो रहा है, लेकिन खांसने से क्या होता है कि उसके चेस्ट में जमा हुआ जो कफ है वो निकल जाता है। और उसको इजीली निकालने के लिए गर्म पानी पिए और थोड़ा स्टीम लें। इमीडिएटली मेडिकेशन के लिए मत जाइए, ठीक है। इस तरह से आप इसको जो जमा हुआ कफ है उसको निकाला जा सकता है। और कुदरत ने आपको अच्छी सब्जियां दी हुई हैं सर्दियों में। हर रंग की सब्जियां मिलेंगी आपको। थोड़ी बहुत कच्ची सब्जियां खाएं। और सिट्रस फ्रूट्स इतने सारी वैरायटी है, आप फ्रूट्स भरपूर खाइए ताकि आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग रहे। वेदर खराब होता है, अच्छा होता है, ये सब चलता रहता है, लेकिन हमें इम्यूनिटी अपनी स्ट्रांग बना के रखें तो हम इस तरह की बीमारियों से आराम से बच सकते हैं। अब अस्थमा में क्या होता है कि कई बुजुर्गों का कई सालों पुराना अस्थमा होता है, लेकिन नेचुरोपैथी में कितना भी पुराना अस्थमा हो, कुछ ही हफ्तों में जिंदगी भर के लिए इस रोग से आप छुटकारा पा सकते हैं। लेकिन सर्दी में सर्दियां जैसे शुरू होती हैं या मौसम चेंज होता है, थोड़ा बहुत सर्दी जुकाम होना ये आम बात है, ये कोई बीमारी नहीं है। इससे हमारा बॉडी नेचुरली डिटॉक्सिफाई होता है। लेकिन अस्थमा के लिए या कोल्ड एंड कफ पुराना चल रहा है तो उसके लिए ट्रीटमेंट आराम से नेचुरोपैथी में होती है और इससे आप हमेशा के लिए ठीक हो सकते हैं। उसके लिए आप मेरे से जुड़ सकते हैं ऑनलाइन ऑफलाइन, ठीक है। तो आज हम आपको एक छोटी सी टिप देंगे कि सर्दी जुकाम के लिए क्या किया जा सकता है। इस तरह से देखेंगे कि ये डॉक्टर टेप है। और डॉक्टर टेप में आप देखेंगे कि ये मेरा लेफ्ट हैंड है। लेफ्ट हैंड का इंडेक्स फिंगर का ये वाला जॉइंट, थंब की साइड में ये वाला जॉइंट, यहाँ पे एक मेथी दाना ऐसे लगा लेंगे। ये कोल्डनेस का पॉइंट है, लंग्स का कोल्डनेस का पॉइंट है। एक तो आप ये कर सकते हैं। और दूसरी टिप मैं आपको दूंगी मोक्षा से। मोक्षा से हम घर में कैसे इंस्टेंट ठीक हो सकते हैं। ये देखिए मेरे पास तो ये मेडिकेटेड मोक्षा स्टिक है, लेकिन आपके घर में अगरबत्ती होगी उसका भी यूटिलाइज कर सकते हैं। हम कैसे यूज करेंगे ये देखिए। हर टिप पे आप करीब 1 इंच का डिफरेंस रखिए। हर टिप की अच्छे से सिकाई करिए, जब तक सिकाई हो रही है आप करिए, चाहे 20 सेकंड करिए, 30 सेकंड करिए। हर फिंगर टिप की आपने सिकाई करनी है। इस तरह से हर फिंगर की जब हम टिकाई करते हैं सिकाई, उसके बाद आएंगे हम थंब पे। थंब की जो फर्स्ट जॉइंट है उसके मिडल में करिए आप, तो आप देखेंगे कि आपके नोज जो है वो फ्री हो रहा है, उसमें से म्यूकस निकलना शुरू हो गया है। फिर आता है थ्रोट। ये थ्रोट का कॉरेस्पॉन्डेंस पॉइंट है। आप इसकी भी इस तरह से सिकाई कर सकते हैं। तो गले में जमा हुआ कफ और गले में दर्द भी है तो आराम मिलेगा। हमारा फिर अंगूठे के नीचे देखेंगे ये एरिया है उभरा हुआ, ये हमारे लंग्स हैं, फेफड़े हैं। आप इनकी भी अच्छे से सिकाई करिए, ठीक है। 20 से 30 सेकंड जितना आप झेल सकते हैं इसकी सिकाई करिए। बस ध्यान रखिए कि आपकी स्किन को टच ना करे। आप घर में अगरबत्ती से भी कर सकते हैं। और ये सिकाई करने के बाद आप क्या करेंगे, एक दस्ताना पहन लेंगे। दस्ताना 1 घंटा पहन के रखिए, आपको बहुत रिलीफ मिलेगा। लेकिन हाँ, डॉक्टर की ट्रीटमेंट ज़रूरी है अगर अस्थमा है या फिर आपका बिगड़ा हुआ कोल्ड एंड कफ है। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।